So good morning friends, how are you? How's your study going on? I hope everybody of you are studying nicely. Already we have completed the topic, electrostatics, and last many days we are taking the revision, solving the problems. So regarding to the electrostatics, I think much more practice you have done, and I hope that in your future for the electrostatics too, you will not have any problem, capacitors and all, because we have solved many problems. We got a time fortunately like this, so we have utilized that all. Still we will take the revision, and thereafter once we will plan for the next chapter, we will start with that. As per the discussions will be held with the school management and all, we will decide when to start with the next topic, because we have to take care of that thing also. Because of this lockdown, there are many possibilities about the exam time, exam date, your portion. So let the government decide that. So till now, till that, we have to go with some steady speed. We cannot go fast, we cannot go very slow also. So that is why we are managing these things. So right now the lockdown has increased up to 31. So taking into consideration that all, we will start the new topic at right time. Till now, till that, we will be practicing a lot for the electrostatics. और आज जो मैंने आपको शीट दिया है वो ऐसे दिया है कि मतलब आपका सब इलेक्ट्रोस्टैटिक का जो रिवीजन है वो पूरा हो जाए. हर एक कोने कोने से प्रॉब्लम उठा के इधर डाल दिया है. ओके, फॉर दिस व्हाट यू टू डू, फर्स्ट बी रेडी विथ योर नोटबुक. इफ़ यू आर नॉट, अपना नोटबुक अपने सामने होना चाहिए. एक छोटा सा कागज, स्लेट होगी तो स्लेट, कुछ भी एक बाजू को होना चाहिए. वंस द लेक्चर इज गोइंग ऑन, यू मे नोट डाउन, यू मे मेक योर नोटिंग ऑन अ रफ. वंस द प्रॉब्लम इज ओवर, यू मे पॉज द वीडियो एंड यू मे ट्राई फॉर सॉल्विंग द प्रॉब्लम अगेन ऑन योर ओन. इफ यू आर एबल टू सॉल्व दैट, दैट्स फाइन. इफ यू आर नॉट एबल टू सॉल्व, go through the lecture again, go through the video, that problem, that particular time again, see that and try to solve it. So that will lead to boost your solving what we can say it as a solving talent. Okay, to solve the problem, there is a lot of requirement of logic and a lot of practice. Okay, so if you do that practice, then we will be able to solve the problems very fast. That is my motto. So let's start with the problem number one. So in problem number one, the amount of work done in increasing the voltage across the plates of the capacitor from 5 volt to 10 volt is given as W. The work done in increasing it from 10 volt to 5 volt diya na, usko 15 karo. Wo 5 nahi hai, 15 hai. Actually, by 5 volt. तो 10 volt में 5 volt increase करेगा तो कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा. It will be. So they are asking for that. So पहले दिया है उन्होंने V1. V1 बेटा कितना दिया है? 5 volt. V2 कितना दिया है? 10 volt. उसके लिए W दिया है, work done in first case. I will call it as work done 1. दूसरी केस में V1 डैश करता हूँ इसको, वो कितना दिया है? 10 वोल्ट. V2 डैश कितना दिया है? 15 वोल्ट. और W डैश, वर्क डन, पूछा है अपने को कितना हो जाएगा टू फाइंड. तो आपको मालूम है W विल बी इक्वल टू चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी. सो आई कैन राइट वर्क डन इक्वल टू Change in P. Okay. तो W1 कैसे निकालेंगे? Half
पहले उसको आपको दिखाना पड़ेगा ना, उसका उसका फॉर्मूला कैसे लिखेंगे, स्टेप बाय स्टेप जाते हैं। आज भी थोड़ा स्टेप बाय स्टेप जाऊंगा, मतलब आपको भी, मतलब हर रोज जाता हूँ लेकिन आज थोड़ा ज्यादा जाऊंगा। यू एफ माइनस यू आई, फाइनल माइनस इनिशियल। यू एफ माइनस यू आई, यू एफ विल बी हाफ सी वी टू स्क्वेयर, ये फाइनल ना, और ये इनिशियल, माइनस हाफ सी वी वन स्क्वेयर। तो इस केस में ये कितना आएगा, हाफ सी वी टू स्क्वेयर, 100 का स्क्वायर, सॉरी 10 का स्क्वायर 100, माइनस ये 5 का स्क्वायर 25, मतलब ये बन जाएगा 75 सी बाय 2, ये बन गया वैल्यू W का। अब ये W डैश कैसे लिखते हैं, हाफ सी वी टू डैश स्क्वायर, सी तो बदलेगा नहीं है, माइनस हाफ सी वी वन डैश स्क्वायर, ये कितना आएगा देखो बेटा, ये आएगा हाफ सी वी टू डैश, कितना आएगा 15 का स्क्वायर 225, माइनस 10 का स्क्वायर 100, सो ये हो जाएगा हाफ सी 225 माइनस 100 125। तो अभी इसको W डैश को कैसे हम W में कन्वर्ट कर सकते हैं, यू कैन सी फ्रॉम दैट। ओके, सो W डैश विल बी, देखो अभी ये 125 है, तो इसमें से 75 सी बाय टू निकाला मैंने अगर, तो क्या बचेगा, ऑफ कोर्स कितना बचेगा, 125 में से 75 मैंने उसको डिवाइड कर दिया, वो मल्टीप्लिकेशन फैक्टर मिल जाएगा, ऊपर आएगा 25, नीचे आएगा 15, 15 फाइव 25, सॉरी 15 फाइव 75, 25 125, और इसका किया तो ये आता है 1.6, तो ये आएगा फैक्टर 1.6, तो आपका आंसर इसमें ऑप्शन में मिलेगा आपको 1.6 W, सो ये मिलेगा आपको आंसर प्रॉब्लम नंबर 1 का। तो आपको इधर याद करना चाहिए कि W वर्क डन विल बी चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, दिस इज इम्पोर्टेंट, दिस ऑल्सो इम्पोर्टेंट, हाफ सी को कॉमन करने का, वी टू स्क्वेयर माइनस वी वन स्क्वेयर, वी टू माइनस वी वन ब्रैकेट स्क्वेयर करने का नहीं, मैनी स्टूडेंट्स आर डूइंग द मिस्टेक, दे आर नोइंग द फॉर्मूला एवरीथिंग बट इन द हरी, वॉट दे आर डूइंग, वॉट दे आर डूइंग इज दैट वी टू माइनस वी वन ब्रैकेट स्क्वेयर करते हैं, मतलब हो जाता है वो मत करो, आपका आंसर आ जाएगा। सो लेट्स गो फॉर द प्रॉब्लम नंबर 2। प्रॉब्लम नंबर 2 में आपको क्या दिया है देखो बेटा, द प्रॉब्लम नंबर 2 इज नॉट क्रूशियल, इट्स वेरी इजी, ओनली द थिंग इज दैट रीड इट ट्वाइस यू विल गेट द थिंग। ओके, उसमें क्या दिया है, एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर एंड डेसिपेटेड ड्यूरिंग चार्जिंग कैपेसिटर बियर अ रेशियो। ओके, सो और दे आर हैविंग एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर, एंड दूसरा बोले वो एनर्जी डिसिपेटेड ड्यूरिंग चार्जिंग ऑफ कैपेसिटर, एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर एंड एनर्जी डिसिपेटेड ड्यूरिंग द चार्जिंग ऑफ कैपेसिटर दे बियर अ रेशियो। अब ये सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये सॉल्व करने के लिए आपको उनका रेशियो जो करेंगे एक्चुअली आपको ये ध्यान में रखना होगा, ये चीज़ थोड़ा सा चार्जिंग ऑफ कैपेसिटर जब हम पढ़ाते हैं उस टाइम बोलते हैं, एक्चुअली वो क्या होता है, एक उसका एक छोटा सा डेरिवेशन, डेरिवेशन नहीं बोल सकते उसको, फिजिकली क्या होता है, अभी कैपेसिटर जब चार्ज होता है तो उसमें डिसिपेशन मतलब क्या, वो चार्ज करने के लिए कितना एनर्जी लगता है उसको फुल्ली चार्ज करने के, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, और चार्ज करने के बाद वो कितना एनर्जी स्टोर करता है वो अलग सी बात है, वो कितना है हाफ सी वी स्क्वेयर। तो ये हुआ एनर्जी स्टोर्ड इन द कैपेसिटर, तो आपको हरदम याद रखना होगा, यू मे कीप अ नोट विथ यू दैट एनर्जी डिसिपेटेड
energy dissipated, what they are asking, energy dissipated, energy stored in the capacitor upon energy dissipated during the charging. Okay, तो इसको अगर मैं एक मानू तो इसका हाफ ये होती है, मतलब जितना आपको चार्ज करना पड़ता है उसको, उससे आधा एनर्जी ओके आपको डिसिपेट करना पड़ता है। अभी आप जब ओहम्स लॉ वगैरह पढ़ोगे, करंट इलेक्ट्रिसिटी में जाओगे, तभी भी आपको समझता है। आपके आपके पास एक रिचार्जेबल बैटरी है, ओके सपोज ये चार्जिंग, मतलब ये कैपेसिटर का नहीं, एक आपको एज ए एग्जाम्पल देता हूँ, इसको आपको चार्ज करना है, ये 1.5 वोल्ट का है। देन ऑलवेज यू हैव टू कीप इन माइंड, इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइट होता है। तो वंस वी स्टार्ट चार्जिंग दिस, इन ऑर्डर टू चार्ज दिस 1.5 वोल्ट इज नॉट सफिशियंट, आई मस्ट हैव द EMF or the voltage, EMF is not taught to you, voltage greater than 1.5 volt. ये क्यों लगता है, इसमें से कुछ voltage, कुछ energy जाता है वो charge करने के लिए, वो उसको नहीं मिलता है, like a commission. तो ये commission है क्या, capacitor को charge करने के लिए, उसमें energy store करने के लिए आपको कितना energy डिसिपेट करना पड़ता है, वो कमीशन है हाफ, ये आप ध्यान में रखो। तो अब इसको अगर आपने एक पकड़ा, उसके हाफ कितना था वो आता है, तो उसका रेशियो कितना आएगा, 1/1/2, दैट विल कम 2। ओके दैट्स ऑल, लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट प्रॉब्लम। नेक्स्ट प्रॉब्लम इज अबाउट, हाँ ये तो एकदम इक्विलेटरल ट्रायंगल का प्रॉब्लम है, ये तो एक्चुअली नॉट नीडेड टू सॉल्व, स्टिल वी विल सॉल्व इट। ऐसा रिकैप, क्लास में सर सिखाते हैं तो रिवीजन होता है, बच्चे भी पढ़ते हैं, दैट्स माय एक्सपीरियंस। खुद का बोलोगे आप तो नहीं करेंगे, बोलेंगे ठीक है छोड़ दो, सर ने नहीं बताया तो क्या करने का है, भी खुद का नहीं करेंगे कोई, लेकिन सर ने क्लास में दिया है बोर्ड के ऊपर तो पक्का करते हैं। आउट ऑफ द 100 स्टूडेंट एटलीस्ट 75 स्टूडेंट्स डू दैट वंस आई टेक द प्रैक्टिस, सो आई मस्ट। तो बाकी लोग को जिनको आता है वो वीडियो पॉज करो, अपना अपना करो, बाद में आंसर क्रॉस चेक करो, दैट विल बी गुड, मोटिवेटिंग योरसेल्फ, है ना, आपका मोरल भी बढ़ जाएगा। ठीक है करते हैं, एक कॉन्फ़िगरेशन दिया है, प्रॉब्लम नंबर 3 नैनोकुलम, जिनको नहीं आता है ठीक से देखो, और ये भूल गए जो प्राणी आप में से भूल गया होगा, just try to recollect that, okay, 3, 9 and 6, okay, और ये equilateral triangle है, side कितना है, 0.1 meter, इसके लिए अपना formula बनता है, formula आपको ध्यान में रखना है, u, okay, तो अभी कितना आएगा, हाँ 1/4πε0, तो मतलब उसको मैं k बाहर निकालता हूँ, और एक एक चार्ज का कॉन्फ़िगरेशन ले लो, q1 q2 अपॉन ये डिस्टेंस, बाद में q2 q3 अपॉन ये डिस्टेंस, तो सेम है वो उधर आने ही वाला है, बराबर ना, खाली आपको एक बार 3 × 9, एक बार 27 आएगा, एक बार 9 × 6 54 आएगा, एक बार 6 × 3 18 आएगा, ये डिस्टेंस तो 0.1 कांस्टेंट रह जाएगा, उसको ऐड करो, ऐड करने के बाद आपको आंसर मिल जाएगा, आंसर मिलता है आपको 8.91 माइक्रोजूल, मतलब आपका ऑप्शन नंबर बी। माइक्रो में क्यों आता है, क्योंकि ये नैनोकुलम में है, ओके, तो ये मैं ज़्यादा नहीं बताता, आप करो, ओके, अगर जिनको नहीं आता है उन्होंने मेरा वीडियो देखना है, पोटेंशियल एनर्जी जिस वीडियो में बताया था, एक्चुअली ये प्रॉब्लम मैंने सॉल्व भी करके दिया है, उस टाइम मैं बोर्ड पे नहीं सॉल्व करता था, नोटबुक पे सॉल्व करके देखा था ना, उसमें मैंने ये प्रॉब्लम सॉल्व करके दिया। ओके नेक्स्ट विल गो फॉर द 4th one, अ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर विद एयर बिटवीन द प्लेट्स हैज अ कैपेसिटेंस सी, ये एकदम सिंपल है,
सी विदाउट डायलेक्ट्रिक बोलने का उसको, जब जब बोलेंगे एयर है उसमें, एयर है मतलब उसमें कुछ डायलेक्ट्रिक नहीं है, ऐसा ही है, तो सी बोलो। इफ द एयर इज रिमूव्ड देन द कैपेसिटेंस इज, ओ सॉरी हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, पैरेलल कैपेसिटर विद एयर बिटवीन द प्लेट्स, उसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट दिया है, मतलब वो एयर ऐसा ही नहीं है, उसका खुद का डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है, एयर मतलब रेगुलर नहीं दिया है, कुछ तो गैस वगैरह भरा होगा, ऐसा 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 ले लो उसको। हाँ तो वो सी होगा, और वो एयर रिमूव करने के बाद, ओके इसको C1 बोलते हैं, इसको C2 बोलते हैं। तो पहले C1 का फॉर्मूला क्या आएगा देखते हैं। C1 का फॉर्मूला क्या आएगा, ए इप्सिलॉन नॉट के अपॉन डी। C2 कितना बन जाएगा, ए इप्सिलॉन नॉट अपॉन डी, मतलब इसको मैं 1 किया, एयर को रिमूव किया तो डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट को 1 किया, तो आपको मालूम है विथ डायलेक्ट्रिक विल बी इक्वल टू के इन टू विदाउट डायलेक्ट्रिक, सो C2 विल बी 2, सॉरी C1 विल बी ऐसा हो जाएगा 2 C2 बराबर। उन्होंने क्या पूछा है, देन द कैपेसिटेंस ऑफ द कैपेसिटर इज, ऑप्शन ऑप्शन नंबर आएगा ये 4 आएगा आपका, लेट अस चेक दैट, या ऑप्शन नंबर 4 विल कम, समझ गए ना, एकदम सिंपल है। लेट मी चेक व्हाट इज द टाइम, ओके नाइस, आई विल गो फॉर नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट प्रॉब्लम, ओके एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, ओके ऑफ अ कैपेसिटर हैविंग एरिया ए एंड सेपरेशन डी केप्ट एट अ पोटेंशियल डिफरेंस वी इज गिवन बाय, ओके तो इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको खाली एनर्जी ये लिख के लो आपके पास, मैंने भी नोट डाउन करके रखा आपको देने के लिए, ये लिख के लो आपके पास, एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम जो है आपका, तो बेटा उसको आप बोलो एनर्जी डेंसिटी। तो मेरे को अभी याद आ रहा है थोड़ा सा, पिछले वीडियो में मतलब 10 10 15 days बिफोर मे बी, और 6 7 days बिफोर आई हैव गिवन दिस फॉर्मूला दैट हाफ इप्सिलॉन नॉट ई स्क्वायर, ये फॉर्मूला यहाँ पे यूज करने का आपको, हाफ इप्सिलॉन नॉट स्क्वायर, ये फॉर्मूला इधर यूज किया आपने, और आपको क्या दिया है, आपको देते से उन्होंने क्या दिया है, ए दिया है, सेपरेशन डी दिया है और पोटेंशियल वी दिया है, ठीक है, तो एनर्जी ये भी प्रॉब्लम मैंने लिया है लगता है पर यूनिट वॉल्यूम, तो क्या करेंगे, हाफ एप्सिलॉन नॉट ई की जगह आप वी बाई डी लिख सकते हो, बराबर हो गया, अभी बोलने का जरूरत ही नहीं है, तो आपका कितना आएगा एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम, कितना आएगा बेटा, हाफ एप्सिलॉन नॉट वी स्क्वेयर अपॉन डी स्क्वेयर, आपका ऑप्शन है क्या, देखो इज ऑप्शन देयर, या ऑप्शन ए इज देयर, सो दैट इज योर ऑप्शन, सो यू हैव नोटिस्ड दैट रिपीटेड फॉर्मूली आर यूज वाइल सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स, रिपीटेड है इसके इसका मतलब एक ही फॉर्मूला, खाली आपको वो क्लिक होना चाहिए, यू मस्ट बी हैविंग दैट सेंस कि बाबा फॉर दिस प्रॉब्लम आई हैव टू यूज दिस फॉर्मूला, फॉर दिस प्रॉब्लम आई हैव टू यूज दिस फॉर्मूला, ये आपको ख्याल रखना चाहिए। इसके बाद में बीच में मैं थोड़ा सा ब्रेक लेता हूँ प्रॉब्लम में, और फिर से जिन लोगों को कैपेसिटर का सीरीज पैरेलल का चार्ज कैसे निकालते हैं वो जिन लोगों को दिक्कत है उनके लिए फिर से फटाफट एक बार बता देता हूँ, जिनका हो गया है, जिनका पढ़ के हो गया है वो आगे के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।
विदाउट माई हेल्प, नो प्रॉब्लम। जिनको नहीं आता है कैपेसिटर का फिर से रिवीजन चाहिए जिनको, वो देख सकते हैं सीरीज एंड पैरेलल। खाली कंसेप्ट बताने वाला हूँ मैं, बाकी कुछ नहीं। आपको तो क्या क्या मालूम है, सीरीज में क्या रखने का, क्या कांस्टेंट रखने का, चार्ज कांस्टेंट रखने का, पैरेलल में वोल्टेज कांस्टेंट रखने का, ये भी पढ़ा है सब। सीरीज में क्या डिस्ट्रीब्यूट करने का, वोल्टेज, वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूट, यहां चार्ज डिस्ट्रीब्यूट। तो अगर दो कैपेसिटर सीरीज में जोड़ा है उनको, तो पहले आपके प्रॉब्लम में आपको पहले ये, जब तक आपका प्रैक्टिस नहीं होता है तब तक आपको ये लिखना पड़ेगा। जैसे मैं बोर्ड पे लिखता हूँ, ये V1 लिखने का, ये लिखने का V2, इसको बोलने का Q। यहाँ पे Q मतलब कितना आएगा आपका, Q इज इक्वल टू CV, लेकिन C मतलब C इक्विवेलेंट एंड टोटल V, और यहाँ पे V कितना आएगा, V1 प्लस V2। आज तो मैं कैपेसिटर का प्रॉब्लम लेने वाला नहीं हूँ, लेकिन आपकी प्रैक्टिस के लिए, कल वगैरह भी दिया है ना वो सॉल्व करने के लिए। अभी अगर मैं यही पैरेलल को अप्लाई करूँ तो क्या हो जाएगा, पैरेलल को हम लिखेंगे, इसको बोलेंगे V, इसको भी बोलेंगे V, लेकिन इसको बोलेंगे Q1 और इसको बोलेंगे Q2। तो यहाँ पे क्या इक्वेशन बन जाएगा, V इज इक्वल कॉन्स्टेंट, टोटल Q विल बी Q1 प्लस Q2। अभी Q1 Q2 कैसे निकालने का, तो Q1 आपका अलग निकलेगा, C1 इंटू V, यहाँ पे V कॉन्स्टेंट आएगा। Q2 कैसे निकलेगा, वो बोलेगा, वो निकलेगा C2 इंटू V। तो आपका ये दो फॉर्मूला यूज करके, अभी ये कितना भी पॉपुलेट करो इसको, इसमें अगर 10 हो जाए तो 10 अलग अलग चार्ज मिलेगा। इसमें क्या होता है, अगर सेम है तो इक्वल चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, अलग अगर प्रोपोर्शन में है तो उस प्रोपोर्शन में चार्ज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी, इस बात का ख्याल आपको करना होगा। तो थोड़ा सा ये भी थोड़ा सा आपको पढ़ना है। ये मैं बार बार क्यों बता रहा हूँ, बिकॉज ग्रुपिंग ऑफ कैपेसिटर्स, देर आर 3 टाइप्स, सीरीज, पैरेलल एंड मिक्स ग्रुपिंग। तो ये ग्रुपिंग में आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। After that, you will be, once you have practiced a lot, then the problem will not persist for you. That's all for this video. In next video, we will see the next problems from problem number 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, fifth one we have solved. From 6 onwards, we will